हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू लोकस क्लासेस। माई सेल्फ सत्य प्रकाश, फैकल्टी ऑफ मैथ्स। दोस्तों सीजीएल और सीपीओ बहुत नजदीक है। सीजीएल का एग्जाम मार्च में होगा। अभी खैर एग्जाम डेट ही सिर्फ आया, अभी फॉर्म नहीं आया, नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन फिर भी टेंटेटिव डेट दिया है मार्च में। और सीपीओ का एग्जाम दिसंबर में होने वाला है। तो अब सबसे बड़ी परेशानी आप लोगों को क्या है कि किस चीज के लिए पढ़ा जाए, क्या पढ़ा जाए, क्या नहीं पढ़ा जाए, तो कहां से पढ़ाया जाए चीजों को। देखिए, इस समय जो एसएससी का है पैटर्न थोड़ा सा बदला है। पहले जैसा नहीं था कि लास्ट ईयर क्वेश्चन करते गए और आंसर मतलब क्वेश्चन वैसे ही आए। थोड़ा सा बदलाव हो रहा है कि कब टफ दे दिया, कब सिंपल दे दिया, कब कैलकुलेटिव क्वेश्चन दे दिया। ये बात थोड़ी सी कंफ्यूज कर रही है आपको। तो हम लेके आए हैं ट्रिग्नोमेट्री का लास्ट ईयर क्वेश्चन। ट्रिग्नोमेट्री का मतलब जो अभी मेंस हुआ 12 तारीख के पेपर में जितने भी क्वेश्चंस ट्रिग्नोमेट्री के आए, उसको कैसे अप्रोच करना है, कैसे क्वेश्चंस का लेवल था, उसको हम लोग 1 बाय 1 डिस्कस करेंगे। जो कि बहुत आसान क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री से पूछे गए, सिंपल क्वेश्चन पूछे गए। हर क्वेश्चन वैल्यू पुटिंग वैल्यू पे हो रहा था। जैसा कि आपने वीडियो हमारा देखा ही होगा यूट्यूब पे, सारी चीज ट्रिग्नोमेट्री के सारे लेक्चर्स पढ़ाए गए हैं, तो वहां से देखे होंगे आप। तरीका मैंने जो बताया था, सारे क्वेश्चन उस तरीके से हो रहे हैं। तो 12 तारीख के पेपर को हम आज लोग पढ़ेंगे, जो मेंस का 2018 सीजीएल का है। तो उस क्वेश्चन को 1 बाय 1 करते हैं। क्वेश्चंस हम लिख देते हैं भाई, आप उसको 1 बाय 1 देखते चलिए, मैं सॉल्व करता चलता हूं। पहला क्वेश्चन है कि हमें वैल्यू निकालनी है sin 78 प्लस थीटा माइनस कॉस 12 माइनस थीटा प्लस tan स्क्वायर 70 डिग्री माइनस कॉसेक स्क्वायर 20 डिग्री डिवाइड बाई साइन 25 कॉस 65 प्लस कॉस 25 साइन 65। ये क्वेश्चन बहुत आसान सा क्वेश्चन है। इसको 90 माइनस थीटा 90 प्लस थीटा से आपको समझाया गया था कि भाई अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो सिंपली क्या कर लोगे। अच्छा, हमने बताया था एक तरीका, आपको बताया था कि भाई अगर कहीं साइन थीटा लिखा गया है, उसको कॉस के फॉर्म में लिखना हो तो 90 में से घटा के इसको लिख लो 90 माइनस थीटा। यानी कि कहीं कोई वैल्यू दिया है, यानी कि अगर कहीं दिया साइन 10 डिग्री, अगर उसको कॉस के फॉर्म में लिखना है तो 90 में से घटा के लिख लोगे, कॉस के फॉर्म में आ जाएगा कितना, कॉस 80 डिग्री। यानी कि अगर साइन 10 को लिखना हो तो कॉस 80 लिख सकते हो। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? ये बात आपके समझ में आ रही होगी, क्लियर है कि नहीं? ये बात कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ये बात समझ में आ रही होगी कि भाई अगर हमें साइन 10 को लिखना है तो कॉस में लिखना, 90 में से घटा के लिख लो। अब यहां से क्या करोगे, अगर इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो क्या करो, साइन 78 प्लस थीटा है, इसको 90 में से घटा के लिखोगे, कितना हो जाएगा, 90 में से घटाओगे 90 माइनस 78 माइनस थीटा, तो 90 में से 78 घटाओगे 12 हो जाएगा और माइनस थीटा हो जाएगा, और माइनस कॉस थीटा पहले से, कॉस 12 माइनस थीटा पहले से ही है, प्लस tan स्क्वायर 70। अच्छा, tan स्क्वायर 70 को हम लोग कॉसेक में कॉट में लिखे तो कोई दिक्कत तो है नहीं भाई। अगर tan को हमें कॉट में लिखना है तो कॉट 90 माइनस 10 हम कर लेते हैं भाई। tan थीटा बराबर कॉट 90 माइनस थीटा होता है। अच्छा, यहां से क्या करेंगे, tan स्क्वायर 70 को हम कॉट स्क्वायर 20 लिख लिया माइनस कॉसेक स्क्वायर 20। ठीक है, ये बात हो गई, ये बात हमने जाना। अच्छा, फिर नीचे क्या किया भाई, यहां से साइन 25 था और कॉस कितना था, 65 था। अच्छा, अगर कॉस 65 को बदल ले साइन में तो साइन स्क्वायर 25 हो जाएगा, साइन स्क्वायर 25, और इधर कितना हो जाएगा भाई, cos 25 और sin 65 है, तो अगर sin को cos में बदलोगे कितना, 90 में से घटा के लिख लोगे, 90 में से 65 घटाओगे 25, कितना हो जाएगा, cos स्क्वायर 25। ये बात आपके समझ में आई कि नहीं आई भाई? अब ये देखो, यहां से एक कट गया इसे, और यहां से इसकी वैल्यू कितनी हो गई भाई, 1 हो गई, नीचे 1 हो गया। कॉट स्क्वायर 20 माइनस कॉसेक स्क्वायर 20 बचा, जिसकी वैल्यू कितनी होती है, -1 होती है। इस क्वेश्चन का आंसर कॉट स्क्वायर थीटा माइनस कॉसेक स्क्वायर थीटा -1 होता है कि नहीं भाई? जैसे देख लीजिए, 1 प्लस कॉट स्क्वायर थीटा बराबर कितना होता है, कॉसेक स्क्वायर थीटा होता कि नहीं? तो यानी कि अगर इधर ले आओगे तो इसको इधर ले जाओगे, कॉट स्क्वायर थीटा माइनस कॉसेक स्क्वायर थीटा कितना हो जाएगा,
-1 हो जाएगा। ये बात समझ में आई कि नहीं आई? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए भाई, पहला क्वेश्चन हमने किया, ठीक है। मेंस में 2019 का अभी जो 12 तारीख को पेपर हुआ कुछ दिनों पहले, पिछले मंथ में, उसका ये सॉल्यूशन था जिसको हमने सिंपली तरीके से किया, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन लेते हैं भाई। कुल ट्रिग्नोमेट्री के 9 क्वेश्चन पूछे गए भाई, 12 तारीख के पेपर में ट्रिग्नोमेट्री के कुल 9 क्वेश्चन पूछे गए। सेकंड क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हैं भाई। सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि tan स्क्वायर, सेकंड क्वेश्चन है, tan स्क्वायर थीटा प्लस कॉट स्क्वायर थीटा माइनस सेक स्क्वायर थीटा इंटू कॉसेक स्क्वायर थीटा। हमें tan स्क्वायर थीटा प्लस कॉट स्क्वायर थीटा माइनस सेक स्क्वायर थीटा इंटू कॉसेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू पूछा है कि कितनी वैल्यू होगी। ऑप्शन भी देख लीजिए भाई, ऑप्शन क्या है? ऑप्शन है आपका 1, फर्स्ट ऑप्शन A1, बी ऑप्शन है 0, सी ऑप्शन है -1, डी ऑप्शन है -2, ठीक है। ए ऑप्शन दिया गया, उसको कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, ध्यान दीजिए भाई। थोड़ा सा फास्ट ही कर रहे हैं क्योंकि भाई ट्रिग्नोमेट्री हमने पढ़ा है और ट्रिग्नोमेट्री के ही क्वेश्चन है जो कि बहुत आसान है। अच्छा, ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए हमने 2 तरीका बताया। ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए हमने 2 तरीका बताया है। पहला तरीका क्या होगा भाई कि आप थीटा की कोई वैल्यू रख लो, थीटा की कोई वैल्यू रख लो, आंसर आ जाएगा। थीटा बराबर मान लो 45 रखो। रखने का भी तरीका बताया गया, लास्ट वीडियोस आप देखो अगर ट्रिग्नोमेट्री के, तो रखने का भी तरीका बताया गया कि भाई ऐसी वैल्यू रखना है कि ये इनफाइनाइट नॉट डिफाइंड ना बने। अगर 0 या 90 में से रखते तो इस पे नॉट डिफाइंड बन जाता, ठीक है। तो क्या करेंगे भाई, tan स्क्वायर थीटा प्लस कॉट स्क्वायर थीटा है, tan स्क्वायर थीटा प्लस कॉट स्क्वायर थीटा है। यहां से क्या करेंगे, थीटा की वैल्यू अगर 45 रखेंगे तो भाई tan स्क्वायर 45 से कॉट स्क्वायर 45 से माइनस सेक 45 की वैल्यू √2 का स्क्वायर इंटू √2 का स्क्वायर हो जाएगा कि नहीं भाई? हो जाएगा। अच्छा, यहां से 112 हो गया माइनस कितना 2 हो जाएगा, 2 2 जा 4 -4, यानी कि इसकी वैल्यू कितनी हुई -2। आंसर क्लियर है कि नहीं बात, है ना? सिंपली वैल्यू रखा और आंसर आ गया। अगर इसको वैसे मेथड से करना चाहते हो तो साइन और कॉस की वैल्यू इसको साइन और कॉस में ओपन करके डायरेक्ट आंसर ला सकते हो, वैसे भी आएगा ऐसे भी आएगा। क्लियर है कि नहीं बात, है ना? अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम लोग। तो बहुत आसान क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं, सिंपली देख सकते हैं। इसीलिए हम अलग अलग टॉपिक का, जैसे आज हमने किया, आज हम कर रहे हैं, आज हम ट्रिग्नोमेट्री का कर रहे हैं, कल अलजेब्रा के क्वेश्चन लेके आएंगे, अगली क्लास में अलजेब्रा के क्वेश्चन लेके आएंगे, करेंगे उसको। और लास्ट ईयर क्वेश्चन मतलब 12 तारीख का ही होगा। ऐसे 1 बाय 1 टॉपिक वाइज हम लोग स्टडी करेंगे और एक मतलब पूरा लास्ट ईयर क्वेश्चन कर जाएंगे 2019 में जो मेंस में पूछा गया, सीरियल मेंस का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3 करते हैं भाई हम लोग। क्वेश्चन नंबर 3 है हमारा 3 कॉट स्क्वायर थीटा माइनस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल टू कॉस स्क्वायर थीटा। यहां दिया है थीटा जो है 0 से 90 डिग्री के बीच में लाई करता है, तो हमें पता करना है, फाइंड करना है tan स्क्वायर थीटा प्लस कॉसेक स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा। हमें इसकी वैल्यू निकालनी है। सिंपल तरीका है भाई ऐसे क्वेश्चंस करने का। देखो यहां से वैल्यू पुटिंग वाला जो तरीका है, वैल्यू पुटिंग वाला, अगर हमें वैल्यू पुट करके निकालना होगा तो थोड़ा सा मुश्किल होगा। वैल्यू क्या पुट करेंगे क्या नहीं पुट करेंगे तो थोड़ा कॉम्प्लेक्स होगा। इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे ध्यान दीजिए। यहां से कर दिया 3 कॉट स्क्वायर थीटा माइनस 3 कॉस स्क्वायर थीटा बराबर कितना, कॉस स्क्वायर थीटा, मल्टीप्लाई किया 3 से, किया कि नहीं भाई? अच्छा, अब यहां से cos स्क्वायर थीटा को उधर ले जाओगे तो 3 और इसको साइन कॉस में खोल लो, cos स्क्वायर थीटा डिवाइड बाई साइन स्क्वायर थीटा। भाई जो भी cot स्क्वायर थीटा था उसको cos स्क्वायर थीटा डिवाइड बाई साइन स्क्वायर थीटा लिखा, इक्वल टू कितना हो गया 4 cos स्क्वायर थीटा। इधर गया 4 cos स्क्वायर थीटा हो गया, cos स्क्वायर थीटा से cos स्क्वायर थीटा कटा, यहां से इधर चला आया 3/4 हो गया बराबर कितना, साइन स्क्वायर थीटा। साइन स्क्वायर थीटा बराबर 3/4 हो गया, थीटा बराबर कितना हो गया 60 डिग्री। भाई साइन स्क्वायर थीटा बराबर 3/4 है तो साइन थीटा बराबर √3/2 हो गया। हुआ कि नहीं भाई? साइन स्क्वायर थीटा बराबर अगर 3/4 है तो साइन थीटा बराबर √3/2 होगा और थीटा के कितने की वैल्यू √3/2 होती है 60 डिग्री। यानी कि हमारा थीटा बराबर 60 डिग्री यहां से मिला। ये 0 और 90 के बीच में लाई भी कर रहा है कि नहीं भाई? कर रहा है ना। अच्छा, तो यहां से थीटा की वैल्यू 60 डिग्री रखा, तो यहां से tan स्क्वायर 60 की वैल्यू कितनी, √3 का
स्क्वायर, कॉसेक स्क्वायर 60। जब भाई साइन 60 की वैल्यू √3/2 होती है तो इसका 2/√3 हो जाएगा, तो उसका स्क्वायर करेंगे 2/√3 का स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर थीटा। साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू हमें दिया ही है, साइन स्क्वायर थीटा कितना दिया 3/4 दिया, इसको रखा 3/4, कितना हो गया 3 + 4/3 + 3/4 कितना हो गया, एलसीएम में कितना हो गया 36 प्लस 14 प्लस 9/12 कितना हो गया 36 4 40 10, 36 4 40 10 50 50 सॉरी ये 16 होगा, तो 36 4 40 तो 42 42 9 36 4 61 61/12 61/12 जो कि इस क्वेश्चन का आंसर है। तो सिंपल करेंगे, बहुत टफ क्वेश्चन नहीं है, बहुत आसान क्वेश्चन है, सिंपल तरीके से हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। देख रहे हैं आप लोग हर तरीका, कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है ट्रिग्नोमेट्री का जो ज्यादा टफ हो, सिंपल तरीके से क्वेश्चन हो जा रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कह रहा है कि भाई क्वेश्चन नंबर 4 कह रहा है कि sec थीटा 1 माइनस साइन थीटा, साइन थीटा प्लस कॉस थीटा, sec थीटा प्लस tan थीटा डिवाइड बाई साइन थीटा 1 प्लस tan थीटा प्लस कॉस थीटा 1 प्लस कॉट थीटा, ऐसा है। इसको सॉल्व करना, ऑप्शन हमारा है ए बी सी डी, 4 ऑप्शन दिया है। कॉसेक थीटा इंटू सेक थीटा पहला ऑप्शन, बी ऑप्शन 2 कॉस थीटा, सी ऑप्शन 2 साइन थीटा, डी ऑप्शन साइन थीटा इंटू कॉस थीटा। ठीक है, इसको सॉल्व करना है, कैसे करेंगे देखिए भाई। ऐसा अगर है तो यहां देख रहे हो इतना मल्टीप्लाइड फॉर्म में है, अगर इसको साइन कॉस में खोलोगे, इसको साइन कॉस में ओपन करोगे बहुत टफ हो जाएगा। तो क्या करेंगे, ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए क्या हमने बताया कि भाई थीटा की वैल्यू रख लो 45 डिग्री, क्योंकि 45 डिग्री ही है जो इस क्वेश्चन को सेटिस्फाई, मतलब इस क्वेश्चन में मुश्किल नहीं होगा रखना। अगर 0 या 90 डिग्री रखेंगे, 0 90 डिग्री रखेंगे तो भाई साइन सेक और कॉसेक हो वैल्यू गड़बड़ कर देंगे। तो क्या करेंगे भाई, थीटा की वैल्यू 45 रखेंगे, सेक 45 की वैल्यू कितनी होती है भाई √2a हो गया, एक ना हो गया 1/1 माइनस √2 हो गया, हुआ नहीं भाई, सॉरी 1 साइन थीटा कितना होता है 0 1/√2। ठीक है, फिर यहां से क्या किया, साइन थीटा प्लस कॉट थीटा 1 प्लस 1/√2 प्लस 1/√2, ये कितना हो गया 1/√2, सॉरी उसकी वैल्यू √2 हो गई, √2 प्लस 1, सबकी वैल्यू पुट किया, वैल्यू आपको याद ही होगा कि भाई सेक थीटा साइन थीटा कॉस थीटा सबकी वैल्यू सेक थीटा के रखा, और डिवाइड बाई कितना कर दिया, साइन थीटा की वैल्यू कितनी 1/√2, 1 प्लस 1 हो गया, ये प्लस कितना हो गया 1/2 और 1 प्लस 1 हो गया, 1 प्लस 1 2 हो गया। ध्यान दीजिए भाई, यहां से √2 से कटा √2 बचा ऊपर, और यहाँ √2 से कटा √2 बचा, नीचे कितना बचा भाई 2√2 बचा कि नहीं भाई। यहां से अगर इसको सॉल्व करेंगे तो √2 से √2 खत्म हो जाएगा, √-1 आ जाएगा। यहां से √2 - 1 डिवाइड बाई √2 है, तो √2 से √2 खत्म हो जाएगा, यहाँ बचेगा √2 - 1। ठीक है, फिर यहां से क्या बचेगा भाई, ये 1/√2 1/√2 2/√2 होगा, 2/√2 को क्या लिख सकते हैं √2 लिख सकते हैं। ये बात समझ में आएगी है, यहां से 1/√2 1/√2 2/√2, अगर इसको कैंसिल करेंगे तो कितना बचेगा √2 बचेगा, √2 यहां से लिखा, फिर क्या किया √2 प्लस 1, अब यहां से कितना बचा है भाई √2 प्लस √2 यानी 2√2 बचा है, यहां से √2 से √2 खत्म हो गया, और यहां से कितना आया भाई, यहां से √2 - 1 √2 प्लस 1 कितना हो गया 2 - 1 डिवाइड बाई 2 यानी कि 1/2। अब यहां से हमारा इसकी वैल्यू 1/2 आया, 1/2 आया थीटा की वैल्यू 45 रखने पे। अच्छा, यहाँ थीटा की वैल्यू 45 रखा जाए तो किसमें 1/2 आएगा, यहाँ तो आएगा नहीं, यहाँ तो आएगा नहीं, यहाँ तो आएगा नहीं। यहां अगर वैल्यू रखें तो साइन 45 1/√2 और 1/√2 कितना हो गया 1/2 हो गया। तो सिंपल सा क्वेश्चन, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, अगर कैलकुलेशन थोड़ा सा कर सकते हैं आप तो सिंपली आपका 1 मिनट के अंदर ही क्वेश्चन आ जाएगा। ठीक है, तो कोई डाउट नहीं होनी चाहिए भाई इस क्वेश्चन में। तो ये जो मेंस का क्वेश्चन, उसमें आपको थोड़ा सा 100 क्वेश्चन करने के लिए 120 मिनट लगता है, तो 120 मिनट मिलता है, 20 मिनट एक्स्ट्रा मिलते हैं, मतलब 1 मिनट एक क्वेश्चन पर मिनट से थोड़ा सा ज्यादा मिलता है। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है साइन A 1 - cos A
प्लस 1 माइनस कॉस ए डिवाइड बाई साइन ए, पूरे के डिवाइड बाई कॉट स्क्वायर ए डिवाइड बाई 1 प्लस कॉसेक ए प्लस 1। इसकी वैल्यू निकालनी है। ऑप्शन दिया है हमारा, पहला दिया 3/2, बी वाला दिया 1, सी वाला दिया 2, डी वाला दिया है 1/2। ठीक है, तो इसको सॉल्व करेंगे हम लोग सिंपल तरीके से। कैसे सॉल्व करेंगे ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिए। इसको दोनों तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, साइन कॉस में भी ओपन करके सॉल्व कर सकते हैं और वैसे वैल्यू पुट करके भी सॉल्व कर सकते हैं। तो पुटिंग वैल्यू हम लोग पहले प्रीफर करते हैं भाई। अगर वैल्यू पुट करेंगे तो 45 डिग्री रख लो। 45 डिग्री इसलिए रख रहे हैं क्योंकि भाई यहाँ कॉस भी है, यहाँ कॉस भी है, इसलिए 45 डिग्री रख रहे हैं। तो यहाँ से क्या करेंगे 1/√2 ऊपर हो गया, नीचे क्या हो गया 1 माइनस 1/√2 प्लस। अब इस कैलकुलेशन को आप मन में भी कर सकते हो, थोड़ा सा फास्ट कर सकते हो, लेकिन हम पूरा लिख रहे हैं, थोड़ा सा टाइम लगेगा इसलिए। यहां से 1 माइनस 1/√2 डिवाइड बाई 1/√2 हो गया। यहां से इसकी वैल्यू रखोगे कितना हो गया आएगा, वो कॉट स्क्वायर 1 है, इसको लिख लेते कॉट स्क्वायर ए प्लस 1 प्लस कॉस ए 1 प्लस कॉसेक ए डिवाइड बाई 1 प्लस कॉसेक ए, ऐसा हो जाएगा। अच्छा, अगर इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा 1/√2 डिवाइड बाई √2 माइनस 1 डिवाइड बाई √2। ये बात समझ में आई कि नहीं? इधर मल्टीप्लाई इधर किया और ऐसे √2 से √2 कट गया। यहाँ अगर इसको करेंगे √2 माइनस 1 डिवाइड बाई √2 और 1/√2, √2 से √2 कट गया। यहाँ क्या बचा, अभी उसको देखते हैं। फिर क्या हुआ, यहाँ डिवाइड बाई करेंगे, डिवाइड बाई को मल्टीप्लाई डिवाइड ही रहने दो। ये कितना हो गया 1 प्लस 1 प्लस √2 हो गया, और यहाँ से कितना बचा 1 प्लस √2। ये बात आपके समझ में आई कि नहीं आई भाई? अच्छा, अब यहां से कितना हो गया 1 माइनस √2 माइनस 1 हो गया प्लस √2 माइनस 1 हो गया यहाँ, और इधर कितना आया मल्टीप्लाइड बाई 1 प्लस √2 डिवाइड बाई 2 ब्रैकेट में √2 प्लस 1। ये बात आपके समझ में आई कि नहीं आई भाई? 2 प्लस √2 था, इसको यहाँ सॉल्व कर देते। 2 प्लस √2 था, यहाँ से √2 कॉमन कर लिया, कितना बचा, यहाँ से √2 कॉमन कर लिया, √2 यहाँ बचा और ये 1 यहाँ बचा, उसी चीज को यहाँ लिख दिया। अब यहाँ से ये वाला कैंसिल हो गया, और यहाँ से कितना हो गया भाई, यहाँ से इसको करेंगे भाई कितना हो जाएगा, इधर लिख लेते हैं 1/√2 माइनस, थोड़ा सा और इधर लिखना पड़ेगा 1 माइनस √2 माइनस 1 प्लस √2 माइनस 1 हो गया, और इधर कितना बचा, उधर मल्टीप्लाइड बाई में उसको लिख लिया 1/1 प्लस √2 डिवाइड बाई 2 प्लस √2 को √2 वहां से कॉमन कर लिया, सॉरी 2 प्लस √2 है, ठीक है, इसको ऐसे रहने दिया। अच्छा, अगर यहाँ से √2 कॉमन करें तो 1 प्लस √2 बचेगा, उसको भी करते हैं। यहाँ से आ गया 1 प्लस, अगर इसका मल्टीप्लाई इधर करो तो इसका स्क्वायर हो जाएगा कितना 2 प्लस 1 माइनस 2√2। भाई हमने √2 माइनस 1 का इधर स्क्वायर किया तो √2 का स्क्वायर 2, 1 का स्क्वायर 1 माइनस 2 इंटू √2 किया, डिवाइड बाई √2 माइनस 1 किया, और इधर कितना आ गया भाई 1 प्लस √2 था डिवाइड बाई √2, यहाँ से कॉमन निकाला, कितना बचा 1 प्लस √2 से 1 प्लस √2 खत्म हो गया। यहाँ से 4 माइनस 2√2 बचा, यहाँ से 2 पहले ही कॉमन निकाल लिया तो 2 माइनस 2√2 बचा, और यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे इसको तो 2 माइनस 2√2 ये भी बचेगा, इससे कट गया कितना 2, हमारा आंसर आ गया। क्लियर है कि नहीं? ये बात आपके समझ में आई होगी। हमने इस तरीके से किया, वैल्यू रख के थोड़ा सा वैल्यू सॉल्व करना थोड़ा सा हो रहा है, और सारी चीजें सही है, ठीक है। अगर इसको वैसे मेथड से करना हो, अगर इसको वैसे नहीं करना, ऐसे नहीं करना है, अगर दूसरे तरीके से करना है तो उसको भी देख लो भाई। थोड़ा सा ये हो गया बड़ा, जैसे अगर इसको ऐसे करना है, ध्यान दीजिए, हमारा आंसर 2 आ गया। अगर इसको ऐसे करना है तो क्या करो, इसका मल्टीप्लाई इधर, इसका मल्टीप्लाई इधर, रैशनलाइज कर दो, कितना हो जाएगा, इधर मल्टीप्लाई करोगे साइन स्क्वायर ए प्लस 1 माइनस कॉस ए का होल स्क्वायर हो जाएगा, डिवाइड बाई साइन ए ब्रैकेट में 1 माइनस कॉस ए हो जाएगा, होगा कि नहीं? और इसको मल्टीप्लाई में मतलब मल्टीप्लाई करते हुए इसको इक्वल कर लिया, कितना हो जाएगा नीचे, चलो अच्छा है डिवाइड ही रहने देते, एक बार एक स्टेप और कर लेंगे, कॉट स्क्वायर ए प्लस 1 प्लस कॉसेक ए डिवाइड बाई कितना 1 प्लस कॉसेक ए हो जाएगा कि नहीं भाई? बात समझ में कि नहीं आई? अच्छा, यहाँ से साइन स्क्वायर ए प्लस 1 प्लस
लिख ही लेते हैं साइन स्क्वायर ए प्लस 1 प्लस कॉस स्क्वायर ए माइनस 2 कॉस ए हो जाएगा। ये बात समझ में आ रही होगी आपको, इसको ओपन किया, ठीक है। तो सारी चीजें आप जानते हो। अगर आपको बेसिक पढ़ने में, बेसिक चीजें समझने में दिक्कत हो रही है तो ट्रिग्नोमेट्री की वीडियोस देखिए, वहां समझ में आ जाएगा सारा कुछ, ठीक है। ये कितना हो गया साइन 1 माइनस कॉस ए। अब यहां से क्या गया मल्टीप्लाई बाई कितना हो गया 1 प्लस कॉस ए के डिवाइड बाई कितना कॉट स्क्वायर 1 प्लस कॉट स्क्वायर कितना हो जाएगा। अगर 1 प्लस कॉट स्क्वायर ले लिखे तो इसको कॉसेक स्क्वायर लिख सकते हैं प्लस कॉसेक लिख सकते हैं कि नहीं भाई, इसको कॉसेक स्क्वायर लिखा कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा यहाँ से साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर 1 हो गया और एक यहाँ 2 हो गया। 2 में से कॉमन दो यहाँ से कॉमन निकाला तो 1 माइनस कॉस ए यहाँ चला आया और डिवाइड बाई साइन ए और 1 माइनस कॉस ए आ गया। यहाँ 1 माइनस कॉस ए से कैंसिल हो गया और ये क्या है मल्टीप्लाइड बाई 1 प्लस कॉस ए है, 1 प्लस कॉस ए के है। कॉस ए के अगर कॉमन निकाला यहाँ से तो 1 प्लस कॉस ए के बचा, 1 प्लस कॉस ए से ए कैंसिल हो गया। 2 बाई साइन ए इंटू कॉस ए के, और साइन ए इंटू कॉस ए के कितना होता है 1 होता है, इसकी वैल्यू 1 होती है तो नीचे कितना 2/1 यानी कि 2। क्लियर है कि नहीं बात? हाँ, चाहे ऐसे करो चाहे वैसे करो, ठीक है, बात आप समझ रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं भाई हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है कि सेक थीटा माइनस टैन थीटा का स्क्वायर और दूसरे ब्रैकेट में 1 प्लस साइन थीटा का स्क्वायर डिवाइड बाई साइन स्क्वायर थीटा। इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। ऑप्शन दिया है पहला साइन सेक थीटा, बी ऑप्शन दिया है कॉस स्क्वायर थीटा, सी ऑप्शन दिया है कॉट स्क्वायर थीटा, डी ऑप्शन दिया है कॉस थीटा, ठीक है। इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। कैसे करेंगे ध्यान दीजिए भाई। यहां से इसको दोनों तरीके से कर सकते हैं भाई। एक तो ऐसे सिंपल सॉल्व कर लो साइन कॉस में ओपन करके, या तो वैल्यू रख लो, और वैल्यू रखोगे तो कितना थीटा बराबर 45 डिग्री रख लो। 45 डिग्री रखोगे तो √2 माइनस 1 का होल स्क्वायर हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा 1 प्लस 1 बाई √2 का होल स्क्वायर हो जाएगा इंटू 1 बाई इंटू कर लेंगे तो 1 बाई साइन स्क्वायर थीटा होगा, 1 बाई √2 का स्क्वायर हो जाएगा। यहां से ध्यान दीजिए भाई, अगर इसका स्क्वायर होगा तो क्या हो जाएगा √2 माइनस 1 को अभी ऐसे ही रहने दो, ठीक है। यहां से कितना हो जाएगा √2 प्लस 1 का स्क्वायर डिवाइड बाई √2 का स्क्वायर, अलग अलग पार्ट में उसको कर लिया, इंटू अगर ये जाएगा तो ऊपर √2 का स्क्वायर हो जाएगा, √2 के स्क्वायर से √2 का स्क्वायर कैंसिल। भाई ये ऊपर जाएगा तो √2 का स्क्वायर होगा कि उससे वो कैंसिल हो गया। अच्छा ये दोनों का स्क्वायर अगर दोनों पे पावर सेम है तो बेस को मल्टीप्लाई कर लेते हैं अंदर ही ना, √2 माइनस 1 हो गया। अगर इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना √2 माइनस 1 यानी 1 होता है भाई। अगर प्लस है, एक प्लस है एक माइनस है, √2 प्लस 1 √2 माइनस 1 कितना 2 माइनस 1 का होल स्क्वायर बराबर कितना 1। यानी कि अगर थीटा बराबर 45 रखे तो इसकी वैल्यू 1 आ गई, अगर थीटा बराबर 45 रखे इसकी वैल्यू 1 आ गई। सिर्फ एक ही आंसर ऐसा है, एक ऑप्शन ऐसा है इसमें थीटा की वैल्यू 45 रखने पे 1 आ रहा है, यानी कि हमारा कॉट स्क्वायर थीटा सही आंसर हो जाएगा। अगर ऐसा नहीं दो ऑप्शन आ जाता, टैन स्क्वायर थीटा भी आ जाता तो एक दूसरी वैल्यू रख के पुट कर लेते, जैसा कि हमने बताया है पिछले क्वेश्चंस में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देख रहे हैं क्वेश्चन कितने आसानी से, कितने जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को कर पा रहे हैं सिंपल तरीके से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं भाई हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7 आज की क्लास का, जो कि क्वेश्चन नंबर 7 है उसको हम लोग करते हैं, जो कि आया हुआ है 12 तारीख के शिफ्ट में। ऐसे ही शिफ्ट वाइज एंड टॉपिक वाइज आपको क्वेश्चन लेके आएंगे और आप लोग समझिए धीरे धीरे क्वेश्चंस के पैटर्न को और क्वेश्चंस को, ठीक है। डिवाइड बाई साइन थीटा डिवाइड बाई 1 प्लस कॉस थीटा, ठीक है। अगर ऐसा क्वेश्चन दिया, ऑप्शन इसका है ए दिया 1/2, बी दिया है सेक थीटा, सी दिया है 1, डी दिया है कॉसेक थीटा, ठीक है। ऐसा ऑप्शन दिया हुआ है तो क्या करेंगे ध्यान से समझने की जरूरत है आप, ठीक है। अच्छा यहां से अगर साइन कॉस में ओपन करोगे तो थोड़ा सा लंबा होगा यार,
वैल्यू रख लो, वैल्यू रखने पे सिंपली आ जाएगा थीटा बराबर 45 डिग्री। अगर 45 डिग्री हो जाएगा तो कॉसेक थीटा 45 डिग्री माइनस 1 डिवाइड बाय रूट 2 प्लस 1 रूट में है और इनटू कर देंगे 1 प्लस कॉस थीटा 1 प्लस 1 बाय रूट 2 और नीचे आ जाएगा साइन थीटा तो 1 बाय रूट 2। भाई मल्टीप्लाई कर देंगे तो उल्टा हो जाएगा ना, 1 प्लस कॉस थीटा को ऊपर साइन थीटा को नीचे। अच्छा यहां से अगर इसको सॉल्व करेंगे तो क्या करोगे, इसको ऊपर भेज दोगे। हाँ अगर इसको ऊपर भेज दोगे, चलो कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई ही कर लेते हैं। वैसे मैंने बताया कि भाई इसको कैसे इसको सॉल्व करना है, लेकिन ध्यान सॉरी यहां से -1 कर लिया और डिवाइड बाई कितना, डिवाइड बाई रूट 2 प्लस 1 और रूट 2 माइनस 1 से इधर भी ऊपर नीचे मल्टीप्लाई, कॉन्जुगेट से इसके मल्टीप्लाई कर दिया। अब इनटू कितना हो गया, रूट 2 प्लस 1 डिवाइड बाई रूट 2 डिवाइड बाई 1 बाई रूट 2, तो रूट 2 से रूट 2 कैंसिल, रूट 2 प्लस 1 बचा। यहां से कितना हो गया भाई, अगर इसको ओपन करेंगे तो कितना हो जाएगा 2 प्लस 1 माइनस 2 रूट 2 डिवाइड बाई कितना 2 प्लस, इसको मल्टीप्लाई करोगे अगर इससे तो इसका स्क्वायर हो जाएगा 2 प्लस 1 माइनस 2 रूट 2 डिवाइड बाई कितना हो जाएगा, यहाँ 1 हो जाएगा, होगा कि नहीं भाई। और यहां से कितना हो गया रूट 2 प्लस 1, बाकी नहीं भाई रूट 2 प्लस 1। अच्छा कितना हो गया 3 माइनस, अच्छा इसको ऐसे रहने दो, इसको ऐसे कर लो रूट 2 माइनस 1 का होल स्क्वायर इसको कर लो और डिवाइड बाई 2 माइनस 1 कर लो। यहां से रूट 2 माइनस 1 बाहर आएगा, रूट 2 माइनस 1 हो जाएगा और रूट 2 प्लस 1 है ही, नीचे कितना है 1 है, उसको कर दिया तो 2 माइनस 1 बराबर कितना हो गया 1 हो गया, जो कि आंसर है। क्लियर है कि नहीं। तो सिंपल वैल्यू रखो और आंसर पाओ वाले क्वेश्चन है, ठीक है, जो कि मेंस में पूछे गए 12 तारीख के शिफ्ट में, अभी जो 12 तारीख को पेपर हुआ, तो बहुत आसान से क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 जो कि पूछा गया साइन थीटा 1 प्लस साइन थीटा प्लस 1 माइनस साइन थीटा बराबर पी स्क्वायर डिवाइड बाई क्यू स्क्वायर। तो हमें सेक थीटा निकालना है, फाइंड सेक थीटा की वैल्यू निकालनी है। कैसे करेंगे, ऑप्शन ले लीजिए, ऑप्शन है पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर डिवाइड बाई पी स्क्वायर प्लस क्यू स्क्वायर। बी ऑप्शन है 1/2 पी बाई क्यू प्लस क्यू बाई पी। चलो पी बाई क्यू प्लस क्यू बाई पी। फिर सी ऑप्शन है 2p स्क्वायर क्यू स्क्वायर डिवाइड बाई पी स्क्वायर प्लस क्यू स्क्वायर। डी वाला है 1/p स्क्वायर प्लस 1/q स्क्वायर। ठीक है, निम्न विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही होगा, इसके बारे में बात करनी है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए भाई। अच्छा, एक कंपोनेंडो एंड डिवेंडो होता है, यहां से अगर इसको गुणा भाग करोगे तो थोड़ा सा मुश्किल होगा। ठीक है, एक कंपोनेंडो एंड डिवेंडो होता है, CND बोलते हैं, कंपोनेंडो एंड डिवेंडो। कंपोनेंडो एंड डिवेंडो लगाने के लिए क्या है, अगर a बाई बी बराबर x बाई वाई है तो अगर CND अप्लाई करेंगे तो एक बार a में इस b को जोड़ लेंगे डिवाइड बाई a में से इस b को घटा लेंगे। एक बार इसमें इसको जोड़ा, एक बार इसमें से इसको घटाया, बराबर क्या, इसको x में x प्लस वाई कर दो बराबर x माइनस वाई कर दो। कंपोनेंडो एंड डिवेंडो रूल ये कहता है हमारा। तो यहां से अगर इसमें लगाओगे तो 1 प्लस साइन थीटा प्लस 1 माइनस साइन थीटा डिवाइड बाई 1 प्लस साइन थीटा माइनस 1 माइनस साइन थीटा हो जाएगा और बराबर पी स्क्वायर प्लस क्यू स्क्वायर डिवाइड बाई पी स्क्वायर माइनस क्यू स्क्वायर। इतनी बात को आपने जाना समझा। ठीक है, अच्छा यहां से साइन थीटा कट गया, अगर इस माइनस का मल्टीप्लाई करोगे तो प्लस हो जाएगा और 1 से 1 कट जाएगा। 2/2 साइन थीटा बराबर कितना आ गया, पी स्क्वायर प्लस क्यू स्क्वायर डिवाइड बाई पी स्क्वायर माइनस क्यू स्क्वायर। आया कि नहीं आया भाई, 2 से 2 कट गया। अच्छा 1 साइन थीटा बराबर इतना, तो साइन थीटा बराबर कितना, साइन थीटा बराबर आ गया पी स्क्वायर माइनस क्यू स्क्वायर डिवाइड बाई पी स्क्वायर प्लस क्यू स्क्वायर। ये बात आपने समझा कि नहीं भाई, साइन थीटा बराबर इतना आ गया। अच्छा अगर साइन थीटा बराबर इतना आ गया, पूछा क्या है, सेक थीटा पूछा है। सेक थीटा पूछा है तो क्या करेंगे भाई, राइट एंगल ट्रायंगल बना लेंगे। राइट एंगल ट्रायंगल बना लेंगे। अगर इसको एज्यूम कर लो भाई, अगर थीटा है तो क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये बेस हो जाएगा, ये क्या होगा, हाइपोटेन्यूज होगा। ये बात आप समझे कि नहीं समझे भाई। अच्छा अगर साइन थीटा बराबर इतना दिया है तो परपेंडिकुलर की वैल्यू पी स्क्वायर माइनस क्यू स्क्वायर हो जाएगा और हाइपोटेन्यूज की वैल्यू पी स्क्वायर प्लस क्यू स्क्वायर हो जाएगा। होगा कि नहीं भाई,
अच्छा अगर यहां से बेस निकालना होता है तो पी स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इक्वल टू एच स्क्वायर आप कह देते हो। यहां से इसकी वैल्यू निकालना है, यानी कि हमें किसकी वैल्यू निकालना है, बी की वैल्यू निकालना है, क्योंकि हमें सेक थीटा निकालना है और सेक थीटा में बी चाहिए क्योंकि एच बाई बी सेक थीटा होता है। अच्छा यहां से बी स्क्वायर निकालने के लिए एच स्क्वायर माइनस पी स्क्वायर कर दिया, रूट, अगर बी को निकालना होगा तो क्या कर लिया, रूट लगा दिया। अब यहां से एच और पी की वैल्यू रख लो, अगर एच और पी की वैल्यू रखोगे तो इसका स्क्वायर करोगे, p का स्क्वायर प्लस q का स्क्वायर करोगे, तो ध्यान से देखना हम डायरेक्ट लिखने की कोशिश कर रहे हैं, p का स्क्वायर प्लस q का स्क्वायर, तो p का स्क्वायर करोगे, p के स्क्वायर का स्क्वायर करोगे p दी पावर 4 प्लस q दी पावर 4 प्लस 2p स्क्वायर q स्क्वायर। इस बात से सहमत हो कि नहीं भाई सब लोग, क्लियर है बात? अच्छा फिर क्या किया, माइनस किया, माइनस एच माइनस पी स्क्वायर है तो इसका स्क्वायर यहां करेंगे माइनस लगाते हुए, चलो ब्रैकेट ही लगा लेते, एक स्टेप और कर लेंगे। यहां से इसका स्क्वायर करेंगे तो p दी पावर 4 प्लस q दी पावर 4 माइनस 2p स्क्वायर q स्क्वायर, ठीक है। अच्छा अब थोड़ा सा सोच लो भाई इसको, अगर p स्क्वायर प्लस q स्क्वायर है, यहाँ माइनस से मल्टीप्लाई होगा तो ये सारी चीजें कट जाएंगी और क्या आएगा, प्लस का 2p स्क्वायर q स्क्वायर आएगा कि नहीं आएगा भाई। अच्छा यहाँ कितना हो गया, 4p स्क्वायर q स्क्वायर, अगर इसका रूट लेंगे तो 2pq आ गया, यानी कि हमारा b की वैल्यू 2pq आ गया। अब यहां से अगर इसको सॉल्व करना हुआ, अगर यहां से सॉल्व कर हुआ सेक थीटा निकालना हुआ तो हमें क्या दिया है भाई, h बाई क्या होता है, b होता है, और h की वैल्यू कितनी हमारी, p स्क्वायर प्लस q स्क्वायर, p स्क्वायर प्लस q स्क्वायर है डिवाइड बाई b की वैल्यू कितनी है भाई, 2pq है। यहां जब इसको सॉल्व किया हमारा डायरेक्ट आंसर आ जाएगा 1/2 और p बाई क्यू प्लस q बाई p, ठीक है। ए वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा अगर इसको डायरेक्ट सॉल्व। तो क्वेश्चन लंबा नहीं, थोड़ा सा है, चीजों को समझना है। यहां से हम डायरेक्ट अगर समझे, हमने डायरेक्ट बताया था क्वेश्चन में कि अगर हमें परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज दिया है, हाइपोटेन्यूज इतना है और इतना है, तो डायरेक्ट इसको 2pq हम कर सकते हैं, हमने डायरेक्ट याद करने के लिए बताया था। सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं जो कि लास्ट क्वेश्चन है। कुल 9 क्वेश्चन पूछे गए थे भाई सीजीएल के मेंस में 12 तारीख के पेपर में, तो उसको करते हैं। 9th क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का। नाइन्थ क्वेश्चन है हमारा, कराया कि tan 29 cot 61 माइनस cosec स्क्वायर 61 प्लस cot स्क्वायर 54 माइनस sec स्क्वायर 36 प्लस sin स्क्वायर a प्लस sin स्क्वायर मतलब sin स्क्वायर 1 प्लस sin स्क्वायर 2 सॉरी प्लस sin स्क्वायर 3 प्लस sin स्क्वायर 5 प्लस डॉट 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 sin स्क्वायर 89। ऐसे हमें बताना है, इसके बारे में बात करनी है, इसका आंसर बताना है। ऑप्शन एक बार देख लीजिए, ऑप्शन हमारा ए ऑप्शन है, ए बी सी डी ऑप्शन लिखा मैंने। ए ऑप्शन हमारा 22, बी ऑप्शन है 22 एंड हाफ, सी ऑप्शन है 20 एंड हाफ एंड डी ऑप्शन है 21। ध्यान दीजिएगा, इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। tan 29 cot 61। अच्छा हमने बताया था कि भाई अगर tan को cot में बदलना है, tan को cot में बदलना है तो क्या करो, 90 में से घटा लो। अब यहाँ देख रहे हो cosec स्क्वायर 61 है तो यहाँ cot स्क्वायर 61 आ जाए, बात बन जाए, -1 कर ले। यहां से इसको लिख सकते हो भाई cot स्क्वायर 61, क्यों, क्योंकि ये भाई tan 61 इंटू cot 61 इंटू cot 61 हो जाएगा, क्योंकि tan 29 को cot 61 लिख सकते हो, माइनस cosec स्क्वायर 61 प्लस cot स्क्वायर 54। cot स्क्वायर 54 को अगर हम tan स्क्वायर 36 लिख ले तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी भाई, माइनस sec स्क्वायर 36, इसकी वैल्यू को हमने इधर रखा, ठीक है, प्लस sin स्क्वायर 1357। ऐसे के लिए हमने एक फार्मूला बनाया था कि भाई लास्ट टर्म माइनस फर्स्ट टर्म डिवाइड बाय कॉमन डिफरेंस प्लस 1।
ये नंबर ऑफ टर्म आएगा और इसको 2 से डिवाइड करोगे, इसकी वैल्यू होगी। जैसे हमने इस पैटर्न को बहुत बार बताया गया, ट्रिग्नोमेट्री का लेक्चर सेकंड देखोगे ऐसे क्वेश्चन आपको बिल्कुल मिलेंगे ऐसे हूबहू, और तरीका मैंने बताया उसको कि लास्ट टर्म में से इसका आंसर पाने के लिए लास्ट टर्म 81, फर्स्ट टर्म 81 डिवाइड बाई 2 किया +1। अब जितना आया नंबर ऑफ टर्म आएगा उसको 2 से डिवाइड करोगे, उसका वो होगा। यहां से कितना आ गया भाई, यहां से अगर कॉट स्क्वायर करोगे तो कॉट स्क्वायर थीटा माइनस कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर कितना होता है, -1 होता है कि नहीं भाई, क्योंकि अगर हम बात करें 1 प्लस कॉट स्क्वायर थीटा कॉसेक स्क्वायर थीटा तो -1 इसकी वैल्यू होगी, और tan स्क्वायर थीटा माइनस कॉट स्क्वायर थीटा -1 इसकी वैल्यू होगी। प्लस कितना आ गया 88 डिवाइड बाई 2 44, 44 1 45, 45 डिवाइड बाई 2, यहां से -2 प्लस 22.5 इसकी वैल्यू कितनी आ गई 20.5 इसका आंसर हो गया। ठीक है, तो क्वेश्चन देखा कितने आसान थे, आपको ट्रिग्नोमेट्री का इतना आसान क्वेश्चन था जो कि मेंस में पूछा गया। 9 के 9 क्वेश्चन हमने सॉल्व किया, और कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो कि ट्रिग्नोमेट्री में हमने नहीं बताया हो। लास्ट ईयर क्वेश्चंस जो है वो ऐसे नहीं है कि जो हमने पढ़ाया नहीं हो। 7 लेक्चर ट्रिग्नोमेट्री की पढ़ी हुई है, सारी चीजें उसमें 1 बाई 1 बताई गई हैं। तो भाई सीपीओ का एग्जाम के लिए आप ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस को ध्यान दीजिए, ऐसे पैटर्न के क्वेश्चन बनेंगे, कैसे कब सॉल्व करना है, और ज्यादा क्वेश्चंस के लिए आप ट्रिग्नोमेट्री के जो लेक्चर्स पढ़े हैं उसको देखिए, नहीं तो हम शिफ्ट वाइज अलग अलग चैप्टर्स के क्वेश्चन लेकर आते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, थैंक यू।